नीचे थोड़ी होगा, नीचे तो बड़ी चीजें कहाँ मिलती है। मैं वही समझा रहा हूँ उसका 25 ये 25 हो वही तो होगा। 145 मान के चल रहे अगर तुम जैसे अपने बता रहे हैं वो हिसाब से तो उससे ज़्यादा थोड़ा हो जाएगा। नहीं तो इसके ही है ना, छज्जे दोनों तरफ मिल गए ना। वो तो छज्जे के ऊपर की है ना, छज्जे से तो बढ़ती है। ये नीचे के 200 बता रहे हैं। नहीं 25 नीचे 200 नहीं, वैसे प्रॉपर जगह तो है ना गवर्नमेंट की 25 ही जगह। ये 10 फुट की जगह छोड़ देते हैं तो फिर तो 25 ही जाते हैं। और क्या ये नीचे 3 फुट हमने ले ली, 3 फुट उन्होंने 4 फुट गली, अब 4 फुट गली के ऊपर जा कवर कर लेते हैं तो वो 15 फुट होता है मतलब। अब 15 बाई 31 का है हमारा। गली जो है आपका चाहिए कितने 10 फुट की? अच्छा हाँ 10 फुट की है पूरी मिलकर टोटल करिए 10 पौड़े 10 की। ये घेरा ओपन दिखने में चल रहा है। मतलब गली की जगह गेट तो ये पूरी कॉलोनी में ये सिस्टम बनाया है। मान लो तो गवर्नमेंट ने 3 फुट जगह बढ़ा दी तो 3 फुट मैंने बढ़ाया ऐसे। अब मान लो नहीं 10 फुट में चलता तो जो उम्र प्रीम नहीं चल रहे, अब 10 फुट में मान लो 3 फुट का जगह चल गया तो 7.5, इसलिए 4 जगह हो जाती है। जब 4 जगह प्रोटेस्ट करती है वो कोई समझ बॉडी में कहीं ना कहीं होता है ना सर्वाइकल को तो वही है नहीं पेन हो या पीठ पेन हो तो अगर कोई सर्वाइकल पकड़ के लेता ना अब हमारे पास सर्वाइकल 3 फुट 25 में 10 30 फुट जगह जाता है 30 फुट का तो आराम आना 3 थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो लोग अभी ये पॉइंट आपका लोग जगह पाते है हैं। अब ये सोलह प्लॉट है बड़े बाकी नहीं की अभी किसी को पता नहीं ये तो जो हमारा जो उनको पता है मुझे पता है। समझने वाली एक बात हो रही है इसमें अगर हमारी पूरी बॉडी को सप्लाई है ना हेड से मिलती है। थोड़ा सा होगा जैसा आपको पता है इसको भी थोड़ा बेइज्जती कराएगा ये बाढ़ चलो सर आप पीछे दिखाओ। गुजराती फुटबॉल जैसी हाथ में छीन गया है तो देखिए अगर काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है। फिर भी आप बताओ फिर भी 80% है ऐसा। क्योंकि आप भी जानते हो हमने आपकी MRI भी देखी है और काफ़ी टाइम से आपको डिस्क बर्स्ट काफ़ी टाइम से आप बता सकते हैं कि फर्स्ट टाइम कब हुआ था आपकी? फर्स्ट टाइम तो मेरे को हुआ था 2016 में। अच्छा जी। देन आपसे मैं मिला 2018 में 18 या 14 में शायद। अच्छा तब उसके बाद से मेरे को अच्छा रिलीफ मिला है, जल्दी मिला। मतलब जैसे बाहर तो बहुत टाइम लग गया था ना, आपके यहाँ जल्दी मिला था। मतलब 10-12 दिन में पहले तो मेरे को 2.5 महीने लग गए थे। तो अभी मुझे ये लग रहा है कि आपको 15 दिन के अनुसार हुआ है या 15 दिन से ज़्यादा हुआ है? नहीं लगभग इतने ही हुआ। मतलब 15 दिन 12-13 दिन।
वे आपको महसूस कर रहे हो कि मैं फिट हूँ। हाँ 85-90% लगा लो आपकी है। अच्छा, तो आपने अपनी रिपोर्ट को कभी समझा था? डिस्क बॉल जैसे डिस्क बाहर आई, उसने कनाल को टच किया, उसकी वजह से आपको इतना फील हुआ कि आपको बेड पहले तो समझ नहीं थी डिस्क की, बाद में धीरे धीरे